आज भी इस पेड़ से आती है श्री कृष्ण जी की बांसुरी बजाने की आवाज़। जी हाँ, मथुरा से 45 किलोमीटर दूर मान क्षेत्र बंसीवट के इस पेड़ से आज भी आती है श्री कृष्ण जी की बांसुरी बजाने की आवाज़। दिखने में तो ये पेड़ एकदम मामूली लगता है, पर इस पर कान लगाने से हमें श्री कृष्ण जी की बांसुरी बजाने की आवाज़ सुनाई पड़ती है। मान्यताओं के हिसाब से श्री कृष्ण जी गायों को बुलाते थे तो वो इसी पेड़ पर बैठ करके बांसुरी बजाते थे और सभी गाय वहीं पर आ जाती थी। अब तो लाइक करके कमेंट्स में लिखी दो राधे राधे।